मैं तेरी पागल हरकतों से डरूंगी नहीं मोटे। मोटे ले पकड़। मोटे चल दारू पीने चलते हैं। मोटे तेरा कुछ इलाज करना पड़ेगा मुझे। मोटे आज ही तेरा पानी से पूरा पेट भर दूंगी। लेकिन चुटकी मैं दारू कैसे पीऊंगा? चुपचाप मोटे पानी पी ले। पी लिया मोटी। मोटी को पागल बनाना पड़ेगा। दोस्तों तुम लोग जल्दी से प्लीज इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दो। मोटी मोटी मेरा काम हो गया। अरे चिंटू मैं 2 मिनट में आता हूँ, वहीं रुकना। तेरी इतनी हिम्मत तुझे तो अभी बताता हूँ।